हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे। खांसी ठीक नहीं हो रही थी, दवाई बहुत सारा मेडिसिन्स लिया, इंजेक्शन वगैरह लगवाए, लेकिन अब मैं सोच रही हूँ कि क्यों ना खुद ही घरेलू उपचार के ज़रिए अपना इलाज किया जाए। तुलसी सूख चुकी है, लेकिन मैं ये अमरूद के पत्तों से खांसी का रामबाण इलाज करूँगी। ये है मेरे छोटे देवर जी, इनको भी खांसी हो चुकी है और इनका भी मैं इलाज करूँगी अमरूद के पत्ते से। अमरूद के पत्ते को सबसे पहले क्या करना है, पहले तो इसको तोड़ लेना है, बिल्कुल कोमल कोमल होने चाहिए। और उसके बाद इसको अच्छे से वॉश करके इसे पानी में उबाल के थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ा सा काला नमक डाल के गुनगुना मतलब गरम गरम पी लेना है। ये बहुत ड्राई होता है और जिन लोगों को बलगम वाली खांसी है या सूखी खांसी भी है, उनके लिए ये बहुत ही लाभदायक है। चलो मैं बना के दिखाती हूँ कैसे बनाना है। गाइस ये देखो, हमारे भाभी जी नुस्खा बना रहे हैं। ये रहा अमरूद का पत्ता और ये पानी मैंने धो लिया था अच्छे से अमरूद के पत्ते को, और गैस और थोड़ी सी अजवाइन डालूंगी। ये देखो, थोड़ी सी अजवाइन, नमक साथ में ही मिल गया। वो शिट, थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, क्योंकि काला नमक खत्म था। थोड़ी सी हल्दी, बंद करना। थोड़ा सा अदरक भी डालूंगी मैंने डाला है अमरूद के ताजे पत्ते धोकर, उसके बाद मैंने डाला अजवाइन, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी और अदरक, और इसे अच्छे से उबाल लेंगे। खांसी के लिए बहुत ही रामबाण उपाय है गाइस, ये प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये अच्छे से उबल चुका है, आप देख सकते हैं। अब मैं डालूंगी इसे गिलास में। थोड़ा क्लोज बड़ा बनाएंगे। ये इनका काढ़ा देखते हैं। यार पोना नहीं मिल रहा, पता नहीं पोना कहाँ है। लग तो अच्छा रहा, पीने के बाद कैसा होगा। वैसे काढ़ा तो इतना अच्छा तो नहीं होता पीने में, लेकिन क्या करें, तुम्हें ज़्यादा खांसी है। ये है, अगर आपके पास शहद भी है तो शहद भी मिला सकते हैं, 1-1 चम्मच। मेरे पास खत्म हो चुका है, इसलिए मैं ऐसे ही पीऊँगी। चलो गाइस फिर चलो उधर चलते, अपनी तरफ कैमरा कर लेते हैं। कदम उधर ये देखो गाइस, मैं हूँ ये काढ़ा। कुछ भी करके खांसी नहीं आपकी ठीक हो रही है, दवाई ले ली, अच्छे से इंजेक्शन वगैरह भी लगवा लिया, लेकिन फिर भी अगर अच्छे से नहीं ठीक हो रहा तो कोई बात नहीं, आप ऐसे ही काढ़ा बनाइए और ट्राई कीजिए। क्या पता, हो सकता है कि आपकी गली को एक काढ़े का इंतज़ार हो। तो गाइज़ फिर मिलूँगी मैं और भी बहुत सारी वीडियोस के साथ, और मेरी चैनल को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, और कमेंट में ज़रूर बताना कि मेरी वीडियोस कैसी लगी। ऐसे ही मैं आपके लिए नई नई वीडियोस लेकर आऊँगी, नई नई जानकारी लेकर आऊँगी। सो बाय, लव यू, टेक केयर।